अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको जो वॉशिंग मशीन के 6 तारों वाला टाइमर होता है ना, उसके बारे में कंप्लीट डिटेल से बताऊंगा। ठीक हो गया ना। तो सबसे पहली जो तार होती है वो होती है ब्लू कलर की। ये देख लें, ये तारे तीनों कनेक्शन की देख लें, ब्लू, ब्लैक, ग्रे और मल्टाई और ऑरेंज, रेड और येलो, ये तारें हो गई। अब इन 6 तारों के मैं आपको कनेक्शन बताऊंगा। पहली आ जाती है ब्लू कलर की तार। तो ब्लू कलर की तार ये एक बेल पे लगेगी, ये इधर बेल पे लग के इसको इधर बिल्कुल छोड़ देना। ठीक हो गया। फिर दूसरी तार आ जाती है ब्लैक तार, जो है ना ये आपने आज़ाद छोड़ देनी है, इसको किसी के साथ अभी फ़िलहाल नहीं लगाना। ठीक हो गया। फिर उसके बाद आ जाती है ग्रे तार। तो ग्रे तार जो है ना, ये 2 वे स्विच जो होता है ना, उसके नीचे वाले पॉइंट पे जो है वो लगेगी तार। ठीक हो गया। अब जब ये इसके नीचे वाले पॉइंट पे लग जाएगी, फिर उसके बाद आ जाती है ये ऑरेंज तार, ये वाली। ठीक है। ऑरेंज तार आपने यहाँ से पकड़नी है और ये सीधा जो कैपेसिटर की तार होती है ना, ये वाली जो कैपेसिटर की तार है, ये इस कैपेसिटर के साथ इसके साथ लगा देंगे आप। ठीक है। कैपेसिटर के साथ जब ये तार लग जाएगी, फिर उसके बाद आ जाती है रेड तार। ये जो रेड तार है ना, आपने इसको किसी के साथ नहीं लगाना, इसको आपने इस 2 वे स्विच के एक साइड लगा देना। ठीक हो गया। फिर उसके बाद आपने ये येलो तार जो है, ये येलो तार जो है ना, ये आपने कैपेसिटर के दूसरे मोटर की जो तार होती है ना, ये मोटर की तार है ना, ये वाली मोटर की कैपेसिटर की जो तार होती है ना, उसके साथ आपने लगा देंगे और कैपेसिटर से ही उठानी है। ये मतलब इस येलो वाली तार से उठानी है और 2 वे स्विच के जो है ना, ये दूसरा पॉइंट खाली है ना, आपने इस पे लगा देनी है। ठीक हो गया। अब पीछे रह जाता है कि बेल की जो सिंगल तार है, ये कि जो एक बच जाएगी तार, इसको आपने कहाँ पे लगाना है। जो बेल की दूसरी जो तार है ना, वो आपने इस तरह करना है, जो मोटर की कॉमन तार होती है ना, उसके साथ आपने लगा देनी है। ठीक हो गया। तो अब इसके बाद आपने क्या करना है, ये जो ब्लैक तार आखिर में लास्ट में बच गई, आपने इसको 220 देनी है। ठीक हो गया। ये जो 220 है, इसको आपने बेशक न्यूट्रल दें या फेज दें, इसको एक 220 देनी है। और ये जो मोटर की कॉमन तार है, ये वाली कॉमन तार, ठीक है ना, मोटर की जो कॉमन तार है ना, जो बेल के साथ एक लगी हुई है, और ये तो आपने एक इसको 220 देनी है। इन दो तारों को आपने 220 दे देनी है। ठीक हो गया ना। तो आपका ये जो मोटर है ना, वो 2 वे पे काम करेगी। अगर मिसाल के तौर पे 2 वे स्विच नहीं है, आप चाहते हैं कि फिर भी हमारी मोटर जो है ना, वो दोनों साइड पे चले, तो उसके लिए चलाने के लिए आपने ये ग्रे तार जो है ना, ग्रे वाली तार, इसको आपने ये रेड के साथ आपस में जोड़ देनी है। जब इसको आपस में जोड़ेंगे ना, और इसको यहाँ से काट देना। अगर 2 वे स्विच नहीं है तो ये इधर ही येलो इधर ही रहने देना, इसको इसके कैपेसिटर के साथ लेके 2 वे के साथ जब ना हो ना, तो ये ग्रे और ये 2 वे स्विच रेड तार आपस में जब ये जोड़ देंगे ना, तो ये मोटर जो है ना, वो दोनों साइड चल पड़ेगी। अगर आप सिलेक्टर स्विच को आप कहते हैं हमने एक साइड ही चलानी है, तो ये फिर येलो वाली तार जो है ना, कैपेसिटर के साथ आ रही है, वो आपस में इसके साथ आपस में जोड़ दें, तो ये फिर एक ही साइड चलेगी। ठीक हो गया। बाकी मैं आपको इसकी फ़ोटो बना के भी एक साथ लगा दूंगा। बाकी हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट एंड शेयर करना ना भूलें। तो यार, जो भी नई वीडियो आती है उसको लाइक कम से कम कर दिया करो। ओके, थैंक्स।